कराची समेत सिंध के साहिली इलाके बलूचिस्तान की शुमाल मगरबी हवाओं की जद में हैं और महकमा मौसमियात का ये बताना है कि गुज़िश्ता शाम से गर्द आलूद हवाओं का सिलसिला जारी है। हवाएं आज भी 40 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलेंगी। बलूचिस्तान से आने वाली हवाओं के बायस कराची का मौसम मजीद सर्द होगा। आज रात और कल सुबह शहर का दर्जा हरारत 14 डिग्री तक रहने का इम्कान है। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में गर्द आलूद तूफानी हवाएं चलने से मामूलात ज़िंदगी मुतासर हो गए। चमन में कच्चे मकानात की दीवारें गिर गईं और छतें उड़ गईं। किला अब्दुल्ला में दीवार गिरने से 2 बच्चे जाँ बहक जबकि 3 अफराद जख्मी हो गए। हरनाई में बिजली की मेन ट्रांसमिशन लाइन का टावर गिर गया।